और अमल में सबसे आम अमल नमाज है नमाज है नमाज है ये नमाज जिंदा हो मसलों का हल नमाज से है मसलों का हल नमाज़ से है, बच्चा पैदा हुआ सबसे पहला जुमला कान में क्या डाला अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर सबसे बड़ा कौन है अल्लाह सबसे बड़ा कौन है अल्लाह दिन में पांच दफा आजान है और हर आजार में छह मरतबा कहवाया सबसे बड़ा कौन है अल्लाह सबसे बड़ा कौन है अल्लाह सबसे पहली आवाज हर गांव में हर बस्ती में सबसे पहली आवाज क्या घोषती है आजान आज़ार में छह सबक हैं ये छह सबक पक्के हो जाएं तीन बहुत आसान दुनिया बनेगी आखरत आज़ार के छह सबक पक्के करो पहला सबक अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर सबसे बड़ा कौन है अल्लाह कोई बड़ा नहीं सब कोई सब ज़हीफ़ है कभी अल्लाह है सब कमजोर हैं ताकतवर अल्लाह है सब मोहताज हैं, समत अल्लाह है ये पहला सबक है आजान में कि बड़ाई अल्लाह की है वीरिया आसमानों में जमीनों में बड़ाई किसकी है अल्लाह दूसरा सबक आजान का अशहद अल्ला उसके सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं कोई काम बनाने वाला नहीं कोई मसले हल करने वाला नहीं कोई जरूरतें पूरी करने वाला नहीं कोई परेशानियों से बचाने वाला नहीं कोई रिजक देने वाला नहीं कोई नफा देने वाला नहीं कोई सेहत देने वाला नहीं सेहत देने वाला अल्लाह है नफा देने वाला अल्लाह है खेतियाँ उगाने वाला अल्लाह है खेतियां पकाने वाला अल्लाह है सारे निजाम को चलाने वाला कौन अल्लाह है तीसरा सबक आजान का अशहदर रसोल्ला क्या पैगाम है देखो अगर तुम्हें अल्लाह तक पहुंचना है तो रास्ता हजरत वसल्लम की तबा करो नबी के रंग में रंगे जाओ नबी का दामन पकड़ोगे तो मंजिल तक पहुंचोगे, जो नबी का दामन छोड़ेगा वो किसी गड़े में गिरेगा परेशानियां आएंगी मुसीबतें आएंगी नबी का दामन पकड़ो कामयाब तरीन इंसान अल्लाह के नबी है नबी के दामन पकड़ो कामयाब हो गए सब ज्यादा इज्जत वाले अल्लाह के नबी हैं इज्जत चाहिए तो नबी की चाल चलो अल्लाह के रसूल जो करने को कहे करो अल्लाह के रसूल जिस चीज से रोके रुक जाओ इनकुन तुम अगर तो हिला अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो नबी की तिबा करना अल्लाह ने सारी खैरें सारी बरकतें हजरत मोहम्मद की इतबा में छुपा के रखी हुई हैं। सबसे ऊंची शान वाले नबी दिए जिनकी शान को दरख्त भी पहचाने पहाड़ भी पहचाने अली फरमाते मैं वसल्लम के साथ मक्का मुकरमा में जा रहा हूँ आप जिस दरख्त के पास से गुजर रहे हैं उस तरफ से आवाज आ रही है सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह आप जिस पहाड़ के पास से गुजर रहे हैं पहाड़ से आवाज आ रही है सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह दरख्त पे अल्लाह के रसूल आप एक सफर में एक कुएं के पास से गुजर हुआ कुएं का पानी कड़वा नमकीन खारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब मुबारक उस कुएं में डाला तो आपके लुआब की बरकत से कड़वा पानी मीठा हो आप एक सफर में एक कुएं के पास से गुजर हुआ कुएं का पानी खुश्क है कतरा पानी का नहीं आपने मुंह में पानी लिया उसमें कुल्ली कर दी आपकी कुल्ली की, की बरकत से खुश्क कुआ पानी से भर गया ये है आजान में पैगाम कि अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता नबी की तिबाह है अल्लाह को साथ देने का रास्ता हजरत मोहम्मद के दामन को पकड़ना है नबी का तरीका छोड़कर कोई अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता और नबी की तिबा में सबसे आम चीज नमाज तो चौथा सबक आजान काम सोलह अजो अजो दुकानदार साहब दुकान बंद करो वजीर साहब कुर्सी छोड़ो वकील साहब जज साहब मजदूर साहब डॉक्टर साहब प्रोफेसर साहब डॉक्टर बाद में मुसलमान पहले वजीर बाद में मुसलमान पहले हम मुसलमान हैं और इस्लाम और कुफर में फर्क करने वाली चीज क्या है नमाज है नमाज है अल्लाह आजो नमाज की तरफ आजो नमाज की तरफ बाजार बंद हो जाए दुकानें बंद हो जाए दफ्तर बंद हो जाए आपने किसी को आवाज दी वो नहीं उठा फिर आवाज दी नहीं मुतजे हुआ आप कहोगे यार ये पहरा तो नहीं जो अजान सुन के नमाज को ना उठा इसके दिल के कान बहरे इसके दिल की आंखें अंधी है अमल कुलू बला किनता अमल कुलू बला अमल कुलू बुल्लती बाजात आंखी अंधी नहीं होती हाल तमल अबसार बला किनता अमल कुलू बुल्लती विश्व सुधूर बाजा आंखी अंधी नहीं होती दिल अंधे हो जाते आजान सुन के जो नमाज बने उठा ये दिल के कान बहरे पांचवा सबक आजान का है क्यों आ नमाज की तरफ वो तुम्हारे कामों का बनना नमाज में वो तुम्हारे मसलों का हल नमाज में तुम्हारी खुशियां नमाज में तुम्हारी जरूरतों का पूरा होना नमाज में लोग समझ रहे हैं ये नमाज बरकत की चीज है बाकी मसले तो हल होंगे पैसे से ये तो बरकत की चीज है बाकी काम जो बनेंगे अपनी ज्यादात चाला की होशियारी से नहीं नहीं नहीं, नहीं तुम्हारे मसलों का हलमी नमाज में है मेरा बयान था जजों में मैंने कहा जो जज ये फैसला नहीं कर सका कि नमाज अहम है कि मीटिंग अहम है नमाज क्यों नहीं पढ़ी कि मीटिंग हो रही थी अच्छा नमाज गैर अहम है मीटिंग अहम है जिसको इतना पता नहीं है ये बेचारा कुर्सी पे बैठ के क्या फैसला ये दूसरों का क्या फैसला करेगा ये अपने बारे में सही फैसला नहीं कर सकता तो फिर नुकसान को ले जा दूसरों का क्या फैसला करेगा कर बच्चा जो छह घंटे की मीटिंग की है ना नमाज छोड़कर अल्लाह छह सेकंड में उसकी धजियाँ उड़ा देगा से टक्कर अलफला आ जाओ कामयाबी की तरफ तुम्हारी कामों का बनना नमाज में है ओ वाह लोग समझ रहे हैं हम नमाज पढ़ने जाएंगे हमारे काम बिगड़ जाएंगे जिस नमाज में नफा है वो समझ रहा मैं नमाज पढ़ने जाऊंगा मेरी दुकान का नुकसान हो जाएगा छठा सबक आजान का फजर की आजान में इजाफा किया अमिन असला तू खोम नमाज बेहतर है किससे नमाज बेहतर है किससे उठ जाओ, जिंदा आदमी को सुई चबो, चीख निकलेगी मुर्दा को खंजर मारो टस से मसना होगा जिसका दिल जिंदा होगा जब आजान सुनेगा दुकान बंद दफ्तर बंद मीटिंग छोड़ेगा बिस्तर से उठेगा नमस और जिसका दिल मुर्दा होगा वो तो आजान पे आजान सुनेगा टस से मसना होगा। पहले दो सबक आजान के मौसम ने दोबारा दोहराए दोबारा कहा अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह सबसे बड़ा है ला इला है उसके सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं क्या खूबसूरत पैगाम छुपे में आजान में अगर कोई आजान को समझे तो आजान सुन के दुकान पे नहीं बैठ सकता दफ्तर में नहीं बैठ सकता तबलीग में ये मेहनत हो रही है हर मुसलमान नमाजी बने तो ये सारा मजमा नियत करे भाई हर मुसलमान को नमाजी बनाना इन शह ये नहीं कि ये सारा मजमा क्या मैं नमाज पढ़ूंगा नहीं भाई अपनी भी पढ़नी है और हर मुसलमान को नमाजी बनाना है अगर आपके मोहल्ले में एक महीने में दो तीन नमाजी पढ़ जाए सिर्फ दो तीन नमाजी पढ़ जाए तो उस साल में कितने बढ़ गए पच्चीस तीस दो साल में पचास साठ सत्तर चार साल पांच साल बाद आपकी मर्जी में जगह नहीं मिलेगी अब आप सब देखो आपकी मर्जी में तबरी का काम दस साल से हो रहा है पंद्रह साल से हो रहा है नमाजियों की तादाद कितनी बड़ी भाई पूरे कराची में कितनी मार्केट है जो आजान पे बंद होती है कितने दफ्तर है जो आजान पे बंद होते हैं भाई ये बरकत का, का काम नहीं है कि बरकत के लिए गश्त हो गया बरकत के लिए इज्जमा हो गया ये इस्ति, इज्तम किस लिए है कि सब अल्लाह को पहचाने अल्लाह की माने नमाज जिंदा हो पूरे कराची में कोई बेनमाजी ना रहे ये मजमा आसम कर ले तुझे को एक महीने बाद कितने नमाजी पढ़ जाएंगे दो महीने बाद कितने नमाजी बढ़ जाएंगे तो ये पक्का आसम करें कि हर मुसलमान को नमाजी बनाना इन मिन्नत खुशामद प्यार से मोहब्बत से समझाना अमाज अल्लाह का हुक्म है मोल विभाग का नहीं है कौन अल्लाह इस अल्लाह ने तुझे आंखें दी है शफत अल्लाह हमारे मैंने तुम्हें दो आंखें नहीं दी मैंने तुम्हें जुबान नहीं दी मैंने तुम्हें दो होट नहीं दिए बोल्ला नमाज वो अल्लाह जिसने अकल दी है एक से पूछा भी नमाज क्यों नहीं पढ़ी कहता मैं काम कर रहा था मैंने कहा अगर तुम्हारी आंखें ना होती तो हम काम कर लेते तुम्हारे हाथ ना होते तो काम करते लेते जिससे बीस हजार तनख्वाह लेते हो सारा दिन जी सर जी सर जी साहब जी सर जी साहब या जिसको बीस हजार तनख्वाह देते हो पांच मिनट लेट हो जाए उसकी ऐसी तैसी कर देते हो तनख्वाह किस बात की लेते हो जिस अल्लाह ने आंखें दी जो पांच करोड़ में ना मिले जिस अल्लाह ने हाथ दिए जो पांच अरब में ना मिले जिस अल्लाह ने अकल दी जो पांच खरब में ना मिले अल्लाह कहता है, है या आजो नमाज की तरफ अजान सुन के दुकान पे बैठे दफ्तर में सुबह आंख नहीं खुलती तो रात को ला तीन बजे जमीन को छटका मारे देखा खुलती रात दो बजे तेरे पेट में पे दर्द करे देखा खुलती कि नहीं इस कायनात का हाल एक मालिक बादशाह वोला कहता है, है या सला आप सल्लम ने फरमाया पांच नमाज़ें फर्ज हैं ना लेकिन फजर की नमाज की फ़ज़ीलत खास तौर पर बयान फ़िर फरमाई आपने फरमाया जो फजर की नमाज पढ़ेगा वो अल्लाह की जिम्मेदारी में आ जाएगा मन मनसल सुबह अब जिन्हें सुबह की नमाज नहीं पढ़ी वो अल्लाह की जिम्मेदारी से निकल गया हदीस में आता है जो सुबह उठता है मस्जिद जा रहा है इसके हाथ में ईमान का झंडा है और जो सुबह उठा मस्जिद नहीं गया दुकान जा रहा है दफ्तर जा रहा है कारोबार जा रहा है ओ, -ओ इसके हाथ में किसका झंडा है शैतान का झंडा तो बतो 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 आप सलम ने फरमाया जिसने सुबह नमाज नहीं पढ़ी वजू नहीं किया अल्लाह का नाम नहीं लिया ये वो आदमी है इसके कानों में शैतान ने पेशाब कर दिया है और जो फजर पढ़ता ही नहीं जो फजर पढ़ता ही नहीं इसके कान तो शैतान के गटर बने हैं